पाकिस्तान में इसराइल को तस्लीम करने को लेकर काफ़ी गहमा गहमी शुरू हो चुका है वज़ी अजम इमरान ख़ान का कहना है कि उन पर इसराइल को तस्लीम करने के लिए मुसलसल दबाव बनाया जा रहा है और दूसरी तरफ ये कि इसराइल को तब तक तस्लीम नहीं करेंगे जब तक फ़लस्तनीों को इतमान कन हकूक़ नहीं मिल जाता नफ़ी और इस बात के दो तरफ़ा बात के बीच पाकिस्तान में इसराइल को से ताल्लुक को कायम करने को लेकर ख़ासा अंदाजा लगाया जा रहा है पाकिस्तानी मीडिया के कुछ सहाफ़ियों की जानब से इस बात को नषर किया जा रहा है कि इसराइल सौ वजूहत पेश कर रहा है पाकिस्तान से ताल्लुक़ कायम किया जाए गोया कि ये मौका अभी नहीं तो कभी नहीं जैसा है वैसे तो पाकिस्तान चलाने वालों ने इसके मुतालिक फ़ैसला कर चुके हैं लेकिन आवाम के जदबात का अंदाज़ा लगाया जा रहा है और दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान कब तक दूसरों की जंग में ख़ुद को तबाह करेगा और अमरीका और सऊदी अरबिया के पैसों पर चलने वाले इनके दबाव को कब तक नकारेंगे इसराइल को तस्लीम करने का ख्याल भी पाकिस्तान के लिए एक लोहे का चना जैसा है क्योंकि ख़ुद वजीर अजम इमरान ख़ान का कहना है कि अगर हम फलस्तनीों के हकूक़ को दरकिनार करके इसराइल को तस्लीम करते हैं तो हमें कश्मीर को भी छोड़ना पड़ेगा इस तरह की इंतहा पसंद राय ने पाकिस्तानी खारजा पॉलिसी के लिए खासी मुश्किल पैदा कर दिया है वहीं हजब अख्तिलाफ़ ने पहले से ही इमरान खान पर कश्मीर को खोने का इल्ज़ाम लगा चुके हैं अब देखना है कि क्या इमरान खान कब टर्न लेंगे और इसराइल को यार बना लेंगे फिर तो फिर हर चीज़ में पाकिस्तानी यहूद की साजिश कैसे ढूँढेंगे